अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, दिसंबर का महीना शुरू होते ही अक्सर लोग खांसी, नज़ला, ज़ुकाम और सर्दी की वजह से बुखार के मर्ज़ में मुब्तला होते चले जा रहे हैं। आपने पिछली वीडियो देखी होगी। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आप हमारी मुफीद और फ़ायदेमंद मालूमाती वीडियोस देखते रहा करें। आज हम पिछली वीडियो में हमने बताया था कि हमें ज़ुकाम या नज़ला ज़ुकाम और या बच्चों की खांसी के लिए घरेलू आसान इलाज कौन सा करना चाहिए। आज हम बताते हैं कि खांसी, नज़ला ज़ुकाम और शदीद खांसी, बलगमी खांसी का घरेलू और आसान इलाज क्या हो सकता है। शुरू करते हैं। पहला नुस्खा कि दहकते हुए कोयलों पर ज़रा सी चीनी डालकर इसे सूंघ दे। इसका धुआं जैसे ही नाक के ज़रिए अंदर जाता है, ज़ुकाम ठीक हो जाता है। नंबर 2, ज़ुकाम की मियाद 3 दिन होती है। याद रखिएगा, इसके बाद ज़ुकाम आहिस्ता आहिस्ता खुद ब खुद ठीक हो जाता है। बस 3 दिन एहतियात करनी होती है। ठंडक से बचना होता है। खटाई, तेल और ठंडी अशिया से परहेज़ करना होती है। नंबर 3, हल्दी को नंबर 3 हल्दी को दहकते हुए अंगारों पर रखकर इसका धुआं नाक के रास्ते अंदर खींचिए और फिर कंबल ओढ़कर सो जाइए। पानी हरगिज़ इस्तेमाल ना करें। जैसे ही पसीना आना शुरू हो जाएगा, ज़ुकाम और नज़ला इंशाल्लाह ख़त्म हो जाएगा। और अब खांसी शदीद तरीन हो, काली खांसी हो, जिसे वूपिंग कफ कहते हैं, तो उसके लिए भी हल्दी की गांठ लें, आग पर भून लें, सफ़ूफ बनाकर किसी बोतल में बंद कर दें। रोज़ाना सुबह शाम 3 माशा इस्तेमाल करें। शदीद खांसी इंशाल्लाह ख़त्म। नंबर 5, 4 अदद बादाम रात को पानी में भिगो दें, छिलके उतार दें और सुबह उठकर मिट्टी के बर्तन पर बादामों को घिस कर इसे खा लें। 4-5 दिन ऐसा करने से जितनी भी शदीद खांसी हो इंशाल्लाह आराम हो जाएगा। नंबर 6, अनार का ताज़ा छिलका आग पर जला लें। एहतियात से उसे उठाकर सफ़ूफ यानी पाउडर बना लें। उस पाउडर में थोड़ा सा लाहौरी नमक मिक्स कर लें। खांसी जब भी हो, खांसी के वक्त थोड़ा सा वो नमक या सफ़ूफ चाट लें। इंशाल्लाह बलगमी खांसी, शदीद खांसी भी हो तो उससे आराम हो जाएगा। और अगर बलगम ज़्यादा आ रहा हो तो उस सफ़ूफ में, जो कि आपके अनार के ताज़े छिलके से बनाया है, पाउडर बनाया है नमक मिलाकर, उसमें थोड़ा सा शहद मिला लें। शहद मिला लेने से आपका सीने का बलगम जल्दी से जल्दी साफ़ हो जाएगा और शदीद खांसी से भी आराम हो जाएगा। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हम अगली वीडियो में आपको बताएंगे कि दमदमी खांसी का आसान घरेलू इलाज क्या है। थैंक यू। अल्लाह हाफिज़।